सबके कुलूब सबके दिल आपके कब्जे कुदरत में। अल्लाह आप एक एक जर्रे के मालिक हैं, टूटी हुई हड्डी को जोड़ने वाले, ये दिलों को जोड़ने वाले, माँ के पेट में बच्चे की हिफाजत करने वाले, आप दुखी इंसानों के दिलों के करीब हुआ करते हैं। अल्लाह हम सब के दिल टूटे हुए हैं, अल्लाह आप रहमान और रहीम है, ये रहम और करम का मामला फरमा, फज़ल और करम का मामला फरमा। ए अल्लाह हमारी जान माल की, आबरू इज्जत की, ईमान और इस्लाम की हिफाजत फरमा, हमारी मस्जिदों की हिफाजत फरमा, हमारे मदरसों की हिफाजत फरमा, हमारी खानकाहों की हिफाजत फरमा, दावत तबलीग की हिफाजत फरमा, हमारे मुसन्निफीन और मौलवीन लेखकों की हिफाजत फरमा, हमारी स्कूलों की हिफाजत फरमा, हमारी अस्पतालों की हिफाजत फरमा, हमारी सारी तंजीमों की और तहरीरों की हिफाजत फरमा। अल्लाह आज हमारे सभी इदारे खतरे में हैं,